नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका यूट्यूब चैनल लक्ष्य मेडिकल स्टोर। दोस्तों, मेरा नाम ब्रजेश वघेल और आज मैं आपको बताना चाहूँगा एक ऐसी सिरप के बारे में जो कि मार्केट में अवेलेबल होती है माइनसकफ डी के नाम से। जी हाँ दोस्तों, यह जो सिरप होती है खांसी की बहुत ही अच्छी दवा है। अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो माइनसकफ डी मेडोलॉजी फार्मा के द्वारा बनाई जाती है और ये मेरे पास भी जो अवेलेबल है ये माइनसकफ डी के नाम से अवेलेबल है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप इस सिरप को कैसे भी आपको खांसी है, बिल्कुल काली खांसी हो रखी है और बार बार खांसी आए जा रही है, जाने का नाम नहीं ले रही है, तो कुछ मत कीजिए, केवल मार्केट में जाइए और एक सिरप जिसका नाम माइनसकफ डी है वो आप वहाँ से परचेज़ कीजिए। इसकी मिनिमम कॉस्ट जो होती है वो 80 रुपये होती है, MRP इस पर 90 रुपये होता है। तो दोस्तों, यह जो दवा जो होती है इसमें 2 साल्ट मेनली पाए जाते हैं, एक डेक्सामेथासोन और क्लोरफेनेरामिन मेलेट। दोस्तों, जब भी आपको दिक्कत हो, हार्ड आपको खांसी आए जा रही है बार बार, तो आप इस सिरप में से 10 ml यानी कि 2 चम्मच आप दो चम्मच सुबह शाम ले सकते हैं, वो भी गर्म पानी के साथ। तो दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगा आपसे, जब भी आपको कभी खांसी उठे और कोई भी दवाई आपको फ़ायदा नहीं कर रही है, आप बार बार डॉक्टर के पास जाकर थक गए हैं, तो भले आप वहाँ पैसे खर्च ना करें, केवल एक केमिस्ट शॉप पे जाके आप वहाँ से मेडोलॉजी फार्मा की माइनसकफ डी नाम से जो सिरप आती है आप उसे परचेज़ करें और उसका फ़ायदा देखें। तो आप इसे मेरी वेबसाइट है, गूगल पे आप जाके सर्च कीजिए लक्ष्य मेडिकल स्टोर पलवल और वहाँ पे आप देखेंगे कि वेबसाइट एक सेक्शन आ रखा है, उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको ये सिरप मिल जाएगी। तो आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं, घर बैठे आप यहाँ इस सिरप को मंगा सकते हैं। तो अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।